आज हम बनाएंगे चीज़ी चपाती एग रोल। इसके लिए लेंगे चपाती, 2 एग्स, बटर, चीज़, टेस्ट के अनुसार नमक डालना है। अभी इसे अच्छी तरह से फेंटना है। पैन लेके बटर डालना है। चपाती को दोनों साइड से अच्छी तरह से रोस्ट करना है। अभी इसके ऊपर फेटा हुआ अंडा डालना है। और अच्छी तरह से स्प्रेड करना है। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करना है और धनिया भी। अभी इसको पलटना है। और अभी दूसरे साइड पे भी सेम वही प्रोसीजर। अभी इसे प्लेट में लेके ऊपर से चीज़ डालना है। रोल बना के कट करना है।